वेलकम दोस्तों, कैसे हो आप लोग। दोस्तों आज मैं आप लोगों को एक अमेरिकन में पाई जाने वाली बर्ड्स आर्ट करके दिखाऊंगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों को मैं एक बात बता दूं कि दोस्तों ये यूट्यूब चैनल मेरा बिल्कुल नया है। तो अभी आप लोगों की सपोर्ट की मुझे बहुत ज़रूरत है। तो प्लीज़ एक सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, अच्छा लगे तो लाइक भी कर देना, शेयर भी कर देना। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। और इस बार्ड्स के बारे में मैंने डिस्क्रिप्शन में थोड़ा सा डिटेल्स दे रखा है, अगर आप लोग चाहें तो थोड़ा देख सकते हैं। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
the hill, and it gives me chills. A nice road to feel. I slip off the peel and crash all the steel. Will I ever heal? I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go.